मैं कोयला हूँ, मेरे धुएं से लोगों को सांस लेने में दिक्कत होती है। मैं पेड़ हूँ, मैं हवा साफ करता हूँ और ऑक्सीजन देता हूँ। तुम नदी, समुंदर और जानवरों को नुकसान पहुँचाती हो। मैं प्लास्टिक बोतल हूँ, मैं सास्ती हूँ, लेकिन मैं 100 साल तक खत्म नहीं होती। मैं तांबे की बोतल हूँ, मैं बार बार उसे होती हूँ और सेहत के लिए अच्छी हूँ। मैं केमिकल खाद हूँ, फसल जल्दी उग देता हूँ, लेकिन मिट्टी को बर्बाद कर देता हूँ। मैं जैविक खाद हूँ, मैं मिट्टी को जिंदा रखता हूँ और फसल को मजबूत बनाता हूँ।